सो गाइज अगर हम फिशर के अंडे को उठाकर बजी पैरोट के नीचे रख दें तो क्या होगा। सो गाइज एक बार हुआ यह कि फिशर अपने अंडों को फोड़ रहे थे तो फिशर बर्ड का एक अंडा बच गया। मैंने उठाकर उसे बजीज पैरोट के नीचे रख दिया दोस्तों। कुछ दिनों के अंदर मुझे डर था कि पता नहीं उसमें बच्चा निकलेगा या नहीं। कुछ दिन के बाद उसमें से एक चिक्स निकला जो कि फिशर का चिक्स था। पर एक प्रॉब्लम आ रही थी दोस्तों, बजीज पैरोट इस फिशर के बच्चे को पाल नहीं पा रहे थे। तो मैंने उठाकर इसी के साइज़ का बच्चा दूसरी मटकियों में ढूंढा और वहाँ पर उठाकर इस बच्चे को रख दिया। जिसके बाद मैंने देखा कि फीमेल ने इसको जाकर अपना लिया है और उसके पास जाकर बैठ गई है। तो कैसा लगा आज का ये वीडियो गाइस, कमेंट करके ज़रूर